दुनिया का एकमात्र ऐसा पक्षी जो कभी भी जमीन पर पैर नहीं रखता। वैसे तो पक्षियों समेत दुनिया भर में कई तरह के जीव जंतुएं पाए जाते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि वो कौन सा पक्षी है जो कभी भी जमीन पर पैर नहीं उतारता। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है कि किसी भी पक्षी ने एक बार भी जमीन पर पैर ना रखा हो, लेकिन आपको बता दें कि वास्तव में इस दुनिया में एक ऐसा पक्षी मौजूद है जो कभी भी जमीन पर पैर नहीं रखता, या यूं कहे कि वो कभी भी जमीन पर नहीं आता। और इस पक्षी का नाम है येलो फ्यूटेड ग्रीन पिगोन, जिसे हिंदी में हरियल के नाम से जाना जाता है। और सच में इस पक्षी को आज तक जमीन पर नहीं देखा गया है, क्योंकि ये सिर्फ पेड़ों पर ही रहना पसंद करते हैं। ये देखने में तो कबूतर जैसे ही लगता है, लेकिन ये हरे रंग के होते हैं।